हेलो गाइस। सो ये हमारी अल्ट्रॉस और मैंने इसका फ़िल्टर बॉक्स निकाल लिया साइड। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इसकी केबल्स हैं, गियर शिफ्टर केबल्स। एंड इन शिफ्टर के ऊपर ये एक वेट है यहाँ पे दिया हुआ, और इस वेट में थोड़ा सा प्ले है, तो ये साउंड आता है इससे। तो शायद जो फोर्थ फिफ्थ गियर में जो लोग बोलते हैं कि एक साउंड आ रहा है लेफ़्ट साइड से, मे बी ये वो है। मैंने ट्राई किया इसके प्ले को कम करने का, बट ये नहीं हो रहा है।